मजबूत करने के लिए काफ़ी पक्की वेल्डिंग कर रहे हैं। और ये साथ ऊपर जो एक रॉड के साथ इन्होंने हाथ में पकड़ा हुआ है, ये एक लोहा है जो गर्म होने पे पिघलता है ताकि उसमें कोई गैप्स ना रहें। ये फिर बाद में आपको फिनिशिंग दिखाएंगे कि ये कैसा बना है। ये मैंने दराज.com pkp.com पे भी देखा था, लेकिन वो इतना अच्छा नहीं था। वो वज़न इतना नहीं उठा सकता था, बिल्कुल हल्का सा पाइप था वो, तो इसीलिए मैं इसको स्पेशली बनवा रहा हूँ।